हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर फ़ोन पर आवाज़ कट कट आ रही है, सही नहीं आ रही है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं वहाँ पर आप आ जाएंगे। इसी सेटिंग्स में आना है। अब नीचे आकर थोड़ा फ़ोन वाले ऐप को खोजना है। तो यहाँ पर है फ़ोन वाला ऐप, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप नाम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और फोर्स स्टॉप कर देना है। फिर यहाँ पर देखिए स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर क्लियर डाटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। और ऐसा करने से आपका नंबर डिलीट नहीं होगा। तो इतना कर लेने के बाद होम स्क्रीन पर आना है। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। जो फ़ोन वाला ऐप है, ऐप पर कुछ सेकंड के लिए टच करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है तो ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आने के बाद आप फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, जो कि मैंने अभी कर रखा है। फिर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके क्लियर डाटा भी कर सकते हैं। इतना जैसे ही कर लेते हैं, अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है, रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। इतना जैसे ही कर लेते हैं, अब आप कॉल पर जब भी बात करेंगे तो आवाज़ सही से जाएगी और आएगी। और गाइस कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगा। तो इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। कभी कभी नेटवर्क के कारण ऐसा होता है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।